नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बिट्टू सिंह और आप देख रहे हैं दवा की जानकारी चैनल। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, मैं दवा से रिलेटेड वीडियो आपके लिए रोज ही लेकर के आता ही रहता हूं। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को भी दबा दें, क्योंकि अगर आपने हमारे बेल आइकन को नहीं दबाया तो हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको समय से नहीं मिलेगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आपसे खांसी के विषय में। दोस्तों, खांसी एक बहुत ही गंभीर बीमारी है, इसे कभी हल्के में आप मत लीजिएगा। तो दोस्तों, आपको खांसी कभी ना कभी आती ही होगी। सर्दियों के मौसम में या इस समय मौसम में परिवर्तन हो रहा है, इसके वजह से खांसी तो अक्सर लोगों को पकड़ ही ले रही है। आजकल खांसी बहुत ही तेज़ी से लोगों को पकड़ रही है। तो दोस्तों, इसी बारे में हम बात करेंगे और बताएंगे आपको कि खांसी का इलाज आप कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, खांसी अपने आप में कोई बीमारी नहीं है, लेकिन यह शरीर के अंदर पनप रही या पनपने की कोशिश कर रही दूसरी बीमारियों का एक बड़ा लक्षण जरूर हो सकती है। दोस्तों, खांसी अगर साधारण है तो आम इलाज से ही ठीक हो जाती है। जैसे अगर आपको हल्की फुल्की खांसी आ रही है तो नमक पानी गर्म करके गलाला कर लें और हल्का सा पी लें, तो उससे आपको निश्चित ही आराम मिल जाएगा और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। पर अगर लंबे समय तक खांसी बनी रहती है और कई बार यह किसी भी गंभीर बीमारी की ओर इशारा करती है, आप कैसे अपनी खांसी को पहचान कर उसका सही इलाज करवा सकते हैं, तो इसके बारे में दोस्तों आपको बताते हैं। जैसे खांसी फेफड़ों, सांस की नलियों और गले में संक्रमण या किसी कमी की वजह से होती है। इससे शरीर का एक तरह का सुरक्षा तंत्र या उपाय भी कह सकते हैं। खांसी इस बात की ओर इशारा करती है कि शरीर के अंदर कोई बीमारी पनप रही है। खांसी के माध्यम से हमारा शरीर बीमारियों के जीवाणुओं और कीटाणुओं से मुक्ति पाने की कोशिश करता है। दोस्तों, अपोलो हॉस्पिटल के फिजिशियन डॉक्टर अभिषेक शुक्ला कहते हैं कि इसमें हमें थोड़ी तकलीफ तो ज़रूर होती है, क्योंकि मांसपेशियों और शरीर के बाकी अंगों पर जोर पड़ता है। असल में उस समय शरीर अंदर ही अंदर अपनी रक्षा करने की कोशिश कर रहा होता है। हालांकि कई बार खांसी दूसरों तक बीमारी के कीटाणु या जीवाणु फैलाने का कारण भी बन जाती है। दोस्तों, क्यों होती है खांसी? सामान्यतः खांसी के ढेरों कारण हो सकते हैं दोस्तों। दमा, गले में संक्रमण, ट्रांसिल्स, ब्रोंकाइटिस, फेफड़ों में संक्रमण या दूसरी बीमारियां, निमोनिया, दिल की बीमारियां और बच्चों में पेट के कीड़ों के फेफड़े में पहुंचने पर फिर एसिडिटी से भी खांसी हो सकती है। इस तरह खांसी को सामान्य खांसी और ठसके वाली खांसी, कुक्कुर खांसी, काली खांसी और दमे से होने वाली खांसी में कई प्रकार में इसे बांटा गया है। तो दोस्तों, सामान्य खांसी दिनचर्या और दैनिक आहार में गड़बड़ी होने से खांसी आने लगती है। इसे सामान्य खांसी कहते हैं। गले में संक्रमण होने पर खराश और शोथ होने पर खांसी होती है। खराब तेल से बना व्यंजन खाने में खटाई और चिकनाई युक्त व्यंजन खाकर तुरंत ठंडा पानी पी लेने से भी आपको खांसी हो सकती है। दोस्तों, तो आजकल बहुत ही कोल्ड ड्रिंक वगैरह आप लोग पीते हैं, तो उससे भी खांसी निश्चित है कि आपको पकड़ ही लेगी। दोस्तों, इसका इलाज क्या है? यह सामान्यतः खांसी उचित परहेज करने और सामान्य सरल चिकित्सा से ठीक हो जाती है। अगर 8 से 10 दिन तक उचित परहेज और दवा लेने पर भी खांसी ठीक नहीं होती है, तो इसे गंभीरता से लेते हुए डॉक्टर से परामर्श जरूर लेना चाहिए। और दोस्तों, गले की खांसी सूखी व बलगम वाली खांसी दोनों हो सकती है। गले में सिर्फ खराश होती है, खांसी नहीं आती, जबकि दूसरे में खराश के साथ खांसी आती है। तो दोस्तों, इसके इलाज के बारे में अगर बात की जाए तो खांसी आए तो विटामिन सी की गोली के साथ सिट्रजिन 10 mg और एलेग्रा 120 mg या विकोरिल की गोली 3 बार दी जा सकती है। अगर सिर्फ खराश हो तो फेसिलिन ग्रुप की दवाएं ली जा सकती हैं। दवा डॉक्टर की सलाह से लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो दोस्तों, हमने इस वीडियो में आपको एक दवा ये दिखाई है, डेनिम टेबलेट। तो दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा काम करता है डेनिम, क्योंकि ये बहुत ही सस्ता और बहुत ही अच्छा और कारगर
टेबलेट है खांसी के लिए। दोस्तों मुझे अभी खांसी हुई थी हाल में, तो मैंने इसी टेबलेट को यूज किया और बिल्कुल 6 रुपये में मैं पूरी तरह स्वस्थ हो गया खांसी से। जो आप देख सकते हो, मैं बात करते वक्त एक बार भी खांसा नहीं हूँ अभी तक। तो दोस्तों ये डेनिम टेबलेट है और दोस्तों इसे फिजो कंपनी ने बनाया है और ये दोस्तों 10 टेबलेट की कीमत इसकी 6 रुपये पड़ती है। आप देख सकते हो 10 टेबलेट की कीमत 6 रुपये। और MFG डेट की बात करें तो दिसंबर 2018 से नवंबर 2020 इसकी एक्सपायरी डेट है। दोस्तों 6 रुपये में आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, ये गारंटी है। और आप फिर जो है कि किसी भी दवा का यूज नहीं करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हो, अगर इसके सस्पेंशन की बात की जाए तो इफेड्रीन हाइड्रोक्लोराइड, ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड और दोस्तों क्लोरफेनिरामाइन मिलेट टेबलेट इसमें मिलाया गया है। दोस्तों आप देख सकते हो एंटी कफ टेबलेट है ये। तो अगर आपका जो है कि कफ नहीं निकल रहा है तो इसको खाने से आपका कफ जो है लाइटरिंग के रास्ते निकल जाएगा और खांसते वक्त भी निकल जाए। तो दोस्तों सिर्फ 6 रुपये में आप ठीक हो सकते हैं। अगर दोस्तों ये दवा आपके किसी नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे नहीं मिलती है डेनिम टेबलेट, तो आप जो है एक रेस्पिरा नाम से टेबलेट आता है वो भी लेकर के यूज कर सकते हैं। और डेनिम का जो ये सस्पेंशन है इससे मिलाकर आप किसी भी कंपनी की दवा लेकर के यूज कर सकते हो। तो इसे दोस्तों आप लेकर के यूज कर सकते हो और अपने डॉक्टर से सलाह लेकर के ही इसे आप यूज करें। और जिस भी मेडिकल स्टोर से लें तो उससे भी पूछ लें कि इसका यूज कैसे करना है। वैसे दोस्तों मैं बताऊं तो एक टेबलेट सुबह और एक टेबलेट शाम आप इसका लेकर के यूज करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। तो ऐसी ही जानकारी वाली वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल पर बने रहें। और अगर आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। तो आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अपने आसपास सफाई बनाए रखें। जय हिंद।